हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और हम जंगल के बीचों बीच आज आए हुए हैं और एक पौधा के बारे में आप लोगों को हम बताने वाले हैं दोस्तों। तो इस पौधे के बारे में बताने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए एंड लाइक कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचेगा। दोस्तों, यही पौधे के बारे में हम आज बात करने वाले हैं जिसका नाम है चिरता, और हम लोग कालमेघ के नाम से भी जानते हैं, लेकिन ज़्यादातर इसको चिरेता नाम से जाना जाता है, चिरेता नाम से। और इसके फ़ायदे के बारे में हम आज बात करने वाले हैं दोस्तों। कई बार ऐसा होता है कि कई दिनों तक सर्दी, खांसी और बुखार भी रहता है आदमी को, या बच्चे को, या फिर बूढ़े माँ बाप को। दोस्तों, ये तो हो गया सर्दी, खांसी, बुखार, एवं और एक है जो कि विस्फोट या फिर घाव होना। ये घाव तो बच्चों को बराबर होते रहता है और इसका सेवन करने से घाव भी ठीक होता है। और फोड़ा जो है, विस्फोट हम लोग बोलते हैं, जिसे कि एक विस्फोट होने के बाद फिर दूसरा हो जाता है, फिर तीसरा होता है उसको फोड़ने के बाद। तो उसी तरह का मतलब बोला जाता है कि 20 गो निकलने के बाद 20 फुट, उसी का नाम बोला जाता है। तो डरने वाली बात नहीं है। अगर एक निकला तो, या फिर नहीं निकला है तो भी इसका सेवन कर सकते हैं। अगर आप स्वस्थ हैं तो भी इसका सेवन कीजिए, आप ऑटोमेटिक देखिएगा कुछ दिनों में और बढ़िया आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। क्योंकि ये जो हम आयुर्वेदिक दवा दिखा रहे हैं आप लोगों को, हमेशा आप लोगों को दिखा रहे हैं, बहुत ही फायदे आयुर्वेदिक दवा है। और जितना भी हम प्रयोग किया हुआ हूँ उसी के बारे में दिखाता हूँ। तो दोस्तों चलिए इसको बनाने की विधि बताते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप मिक्सर मशीन या फिर कोई भी पदार्थ से इसको लेप के समान, बिल्कुल लेप के समान बना लेना है। और जिस तरह से हम अभी बेर को दिखा रहे हैं, इससे भी छोटा छोटा, इससे भी छोटा, इससे भी छोटा छोटा आपको बोरी टाइप का बनाना है। और या फिर इसी साइज में खा सकते हैं तो इसी साइज में बनाइए। और इनकी पत्तियों को और टहनियों को जो थोड़ा सा ऊपर में है खींचा टाइप का, उसी को तोड़ना है। और तोड़ के आप मिक्सर में या फिर कोई भी पदार्थ में मिहीन कर लेना है। और वो बिल्कुल बेर को दिखाएं उसी प्रकार का आपको बनाना है। और बनाने के बाद आप रख के भी खा सकते हैं, या फिर अगर आपके घर के नज़दीक है ये पत्तियाँ, अगर घर के नज़दीक हैं तो पर डे आप 3 से 4 पत्तियाँ पर डे चबा के खाइए। ये बहुत ही कड़वाहट है, यह पत्तियाँ बहुत ही कड़वाहट है। इतना कड़वाहट है दोस्तों कि आप एक मीठा या 2 मीठा खाने के बाद भी ये 5 मिनट तक इसका कड़वाहट रहेगा। और धीरे धीरे ये अपना मूल अवस्था में आपका मुंह में स्वाद लाएगा। और जैसे कि इनको खाने के बुद्धि तो बता दिए, और विस्फोट के लिए भी सेम वही है। और जो बोरी टाइप का बनाइएगा जब छोटा छोटा, तो छोटा छोटा बनाने के बाद आप उसको मुंह में डालने के बाद 3 से 4-5 बार, जितना बार हो सकता है क्योंकि ज़्यादा कड़वाहट है इसके कारण आप 4-5 बार से ज़्यादा चबाने नहीं सकिएगा। और चबाने के बाद आप तुरंत इसको पानी के साथ पी जाइए और मतलब निगल जाइए। निगलने के बाद आपको जल्द ही रिजल्ट मिल जाएगा। अगर सर्दी खांसी है तो कम से कम 3 से 4 रोज़, और अगर विस्फोट है तो सप्ताह भर आपको खाना है, या फिर घाव है तो सप्ताह भर खाने के बाद आपको देखिएगा कि कितना जल्दी ठीक हो कर देता है। और अगर खाते रहिएगा तो कभी भी ये सब बीमारी आपको नहीं पकड़ेगा, सर्दी, खांसी, बुखार एवं विस्फोट। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पर बने रहें। जय हिंद, जय भारत चैनल। और आज हम जंगल में आए हुए हैं फिर से आप लोगों को एक नज़ारा दिखाने। और बेर जो होते हैं इसी सीजन में निकलते हैं,
तो बेर भी हम तोड़ने वाले हैं। ये यहाँ का बहुत काफी पुराना यूट्यूब चैनल, और आज हम जंगल में आए हुए हैं फिर से। जंगल का आप लोगों को एक नज़ारा दिखाने, और बेर जो होते हैं इसी सीजन में निकलते हैं। पानी हम लोग तो बेर भी हम तोड़ने वाले हैं। जब छोटा में आते थे बचपन में तो बहुत पुराना यहाँ का बहुत काफी पुराना, और ये आम का पेड़ भी बहुत पुराना है जंगल का। बहुत दिनों से ये पेड़ है। देखिए पानी जब से हम पैदा हुए हैं तब कुएं का पानी हम पेड़ को देख रहे हैं, पी भी रहे थे। जब देखिए थोड़ा जंगल का नज़ारा, बहुत पुराना कुआं है और सवेरे का मौसम। और ये आम का पेड़ भी बहुत पुराना है, बादल ढका हुआ है। बहुत दिनों से ये पेड़ है। चलिए अंदर की ओर जाते हैं। जब से हम पैदा हुए हैं तब से इस पेड़ को देख रहे हैं। तो ये जो देख रहे हैं, देखिए थोड़ा जंगल का नज़ारा, ये आप लोग बता सकते हैं कि कौन चीज है और क्या है। जो है थोड़ा बादल ढका हुआ है। आप लोगों को इसका आप लोग बहुत, चलिए अंदर की ओर जाते हैं हम लोग का। हेलो गाइस, तो ये जो देख रहे हैं दोस्तों, चलिए हम ही बता देते हैं कि ये जो है ये भेड़ का है। बता सकते हैं कि जो कौन चीज है और क्या लाया गया था कुछ दिन पहले। और भेड़ का रुई है। आप लोगों को इसका आप लोग बहुत यूज करते होंगे ज्यादा है चीज का, जो कि निकाल के इनको लगता है छोड़ दिया गया है। दोस्तों चलिए हम ही बता देते हैं कि ये जो है ये भेड़ का है। और भेड़ जो है यहाँ पर लाया गया था कुछ दिन पहले, चलने के लिए रास्ता सिर्फ है। और भेड़ का रुई है। जा रहे हैं भेड़ तोड़ने के लिए। काफी मेरे साथ और लड़का आने वाला था, लेकिन पता नहीं उन लोग इधर रह गया। चलिए आगे देखते हैं। सब जो है बम्बू है दोस्तों। यहाँ पर थोड़ा सा पहाड़ी, थोड़ा इंसान चलने के लिए रास्ता, ज्यादा हाइट नहीं है पहाड़ी में। अंदर की ओर हम जा रहे हैं, आसानी से चढ़ जा सकते हैं। मेरे साथ और लड़का आने वाला था, लेकिन पता नहीं उन लोग इधर रह गया। सब है जो कि इसमें सब जो है बम्बू है। अंदर की ओर हो सकता है ज्यादा हो, और पहाड़ी थोड़ा है यहाँ से तो बहुत अच्छा, ज्यादा हाइट नहीं है पहाड़ी में। अभी जिस काम के लिए आसानी से चढ़ जा सकते हैं, करने वाले हैं। ये भी वीडियो आप लोगों को दिखाएंगे। चलिए देखते हैं। ये छोटा बेर सब है जो कि इसमें उतना फला नहीं है। गैस अंदर की ओर हो सकता है ज्यादा हो। मेरे को मिला नहीं बेर कहीं भी, तो यहाँ से तो बहुत अच्छा नज़ारा दिखेगा। लेकिन अभी काफी ज्यादा बेर हम आए हैं उस वो काम करने वाले राम लक्ष्मण। ये भी वीडियो आप लोगों को दिखाएंगे। जंगल में खाए थे और हनुमान ने भी खाया था, तो वही बेर हम लोग ढूंढने वाले हैं आज अभी के वीडियो में। मेरे को मिला नहीं बेर, आप लोग बने रहे हमारे साथ, तो वही ढूंढ रहे हैं। अंदर की ओर जाते हैं, देखते हैं। काफी ज्यादा बेर मिलते हैं जो राम लक्ष्मण है। बेर का पौधा है, लेकिन जंगल में खाए थे। तो गाइस देखते हैं, हनुमान ने भी खाया था, तो वही बेर हम लोग ढूंढने वाले हैं आज के वीडियो में। एक मेरे को आप लोग बने रहे हमारे साथ। यही बेर है, की ओर जाते हैं, देखते हैं। बहुत ही खाने में टेस्टी है। ये इधर पौधा है, बेर का पौधा है, लेकिन फला नहीं है। तो हम बहुत ही अंदर आ चुके हैं, लेकिन अभी तक ज्यादा बेर मिला नहीं मेरे को, तो थोड़ा अंदर और जाना चाहूँगा। आखिर में एक मेरे को यहाँ पर 1-2 मिल गया। यही बेर है दोस्तों, बहुत ही खाने में टेस्टी है। गाइस, हेलो गाइस, तो हम बहुत ही अंदर आ चुके हैं, लेकिन अभी तक पर ज्यादा बेर मिला नहीं। 2-4 बेर मिल गया है, तो थोड़ा अंदर और जाना चाहूँगा। इससे हाइट में भी थोड़ा ज्यादा होता है, तो मैं पका सब तोड़ रहा हूँ, पका। हेलो गाइस, तो जैसे अंदर आए तो यहाँ पर
तो थोड़ा आगे हमको 2-4 थोड़ा बेर इस मिल गया साइड में हम जाने के प्रयास में करेंगे, क्योंकि उस साइड में ज्यादातर पेड़ इससे हाइट में भी बेर मिलता है, ज्यादा और होता पेड़ है। भी है ज्यादा। तो तो दोस्तों मैं ये पका सब तोड़ रहा हूँ। दोस्तों इस पका पेड़ को जो आप देख रहे हैं, ये हम लोग चिटाई पत्ता बोलते दूर आने के हैं, बाद और मिला है। ये इतना तो कड़वाहट आगे है थोड़ा इस साइड में हम जाने के कि प्रयास में करेंगे, क्योंकि आदमी उस साइड में एक पत्ता ज्यादातर खाने से उसका बेर पूरा मिलता मुंह है, और पेड़ भी है ज्यादा। कड़वाहट से दोस्तों भर ये जाएगा। और दोस्तों इस ये पेड़ बहुत को ही जो आप गुणकारी देख रहे पौधा है। हैं, ये हम लोग ये जो पौधा है आप देख रहे हैं, चिटाई बहुत ही पत्ता बोलते गुणकारी हैं, पौधा है। और ये इसे इतना खाने से सर्दी कड़वाहट खांसी है बुखार एवं कि अगर आपका आदमी शरीर एक में पत्ता घाव खाने से उसका या पूरा फिर मुंह बहुत दिनों से खुजलाहटपन हो रही है, कड़वाहट से भर जाएगा। तो ये बहुत दोस्तों ही गुणकारी है, ही इसका गुणकारी पौधा आप है। जिस तरह से ये जो बेर पौधा है, आप उसी देख तरह रहे से हैं, आपको बहुत ही गुणकारी पीस कर पौधा बोरी है। टाइप का बनाना इसे है, खाने और से सर्दी इसको खांसी सुबह बुखार शाम एवं सुबह अगर खाली आपका पेट और शाम में भी शरीर में खाली पेट घाव या फिर खाइए। बहुत दिनों आपका से जो बीमारी है खुजलाहटपन हो दूर रही भागेगा। है, तो ये ये और एक बहुत चीज ही है दोस्तों, गुणकारी है। ये जो इसका पत्तियां आप जिस लोगों को तरह हम से ये दिखा बेर रहे है, हैं, उसी तरह तो से ये आपको पत्तियां में देखिए पीस यहाँ कर पर बोरी टाइप का फूल बनाना भी है, आया और हुआ है। इसको सुबह शाम में फूल भी सुबह है, खाली सब पेट कुछ है। और शाम में भी खाली पेट खाइए। देखिए, आपका पौधा जो में फूल बीमारी भी है दूर भागेगा। और पत्तियां भी आ रहा ये है। तो और ही एक चीज है गुणकारी दोस्तों, ये जो पत्तियां आप लोगों को विश्वास को हम नहीं और दिखा रहे हैं, होगा कि तो ये पत्तियां में लगातार देखिए एक यहाँ साल पर एक आदमी फूल यूज भी आया हुआ करने है। के बाद, एक ये साल पत्ती लगातार में यूज फूल करने भी के बाद, है, सब मेरा ही कुछ है। गांव के बगल में थोड़ा सा है, कम से कम ये देखिए 4-5 किलोमीटर दूरी पर, तो एक साल लगातार यूज किया इस पौधे की पत्तियों को, सॉरी, पौधे की पत्तियों को एक साल लगातार यूज करने के बाद अचानक वो जंगल जाता है। जंगल जाता है तो उसको किंग कोबरा काट लेता है। किंग कोबरा काट लेता है, विश्वास नहीं कीजिएगा, किंग कोबरा मर गया। किंग कोबरा मर गया, लेकिन उसे जहर जरा सा भी नहीं लगा। ये बहुत ही फायदेमंद पौधा है। ये काफी मात्रा में यहाँ पर है। हम लोग इसका बराबर यूज करते हैं। देखिए, हम लोग जो है इसका बराबर यूज करते हैं। ये अगर किसी को भी चाहिए होगा तो हमें जरूर कांटेक्ट कीजिएगा। हमारे बॉक्स में मैसेज कीजिएगा। सॉरी, ये देखिए, ये बहुत ही गुणकारी पौधा है दोस्तों। इसका पत्तियां हरा कलर का भी होगा, जिस तरह से ये है। अभी थोड़ा रेड टाइप का आप लोगों को दिखाई दे रहा है, लेकिन हरा टाइप का भी मिलेगा। तो गैस चलते हैं अगले आगे। जिस ये जो पत्तियां हैं, आप लोगों को सिर्फ पत्तियां तोड़ के इसको पीस करके छोटा छोटा बोरी टाइप का बनाना है। जिस तरह से ये बेर है, इसमें थोड़ा कीड़ा लग गया, सॉरी। ये जो बेर है आप लोगों को दिखाई दे रहा है बेर, तो इस बेर के तरह ही शैम बनाना है, और करके छोटा इतना इसको खाना है। छोटा बोरी टाइप का खाने बनाना के बाद है। जिस तरह आपको से ये देखिएगा बेर कि है, अगर आपका किसी प्रकार का रिएक्शन है शरीर में, तो वो तो दूर करेगा ही। बेर साथ है में आप लोगों को आपका दिखाई दे रहा है सर्दी बेर, खांसी तो बुखार, बेर के ये सब तरह भी ही ठीक करता है। शैम और अगर कहीं पर बनाना घाव है हो रहा है और बराबर, मतलब सुबह शाम विस्फोट जिसको बोलते हैं, विस्फोट खाने हो के रहा बाद है, आपको तो देखिएगा इसका सेवन कि कीजिए, अगर विस्फोट को भी खत्म कर देगा। किसी प्रकार का रिएक्शन है शरीर में, इस पत्तियों तो को वो सेवन तो दूर करने से करेगा विस्फोट ही। भी साथ खत्म कर में देगा, ठीक है? आपका सर्दी खांसी बुखार ये सब भी ठीक